हेलो, मेरा ये सेकंड वीडियो है और मैं आज आपको बताऊंगा इंडिया इज़ अ गुड और नॉट। हाँ, हमारा कल्चर अच्छा था, हमारा हिंदुज़्म अच्छा था और भी बहुत चीज़ें, बट हमारा जो अब है करंट नेचर एवरीथिंग वो सब बेकार हो चुका है। मतलब ना, इंडिया से ट्रैश, एक वही देख लो, तुम एक वही देख लो और कल्चर देख लो, सब डाइवर्सिटी देख लो। तुम हर जगह जा रहे हो, तुम्हें स्टेट कहाँ मिल रहा है, यहाँ पे ये लैंग्वेज चलानी है बॉर्डर्स पे। लेकिन अगर तुम अदर कंट्रीज़ की बात करो, लाइक चाइना, वो लोग 10 GB तक पहुँच चुके हैं, उन्होंने 10 GB नेटवर्क कर लिया है। मतलब कितना सक्सीड हो रहे हैं जापान, यूएसए, और हम सिर्फ यही लड़ रहे हैं कि इंडिया में सेव बराबरी करो। वो लोग नेचर को बचा रहे हैं, ऊपर हम नेचर काट रहे हैं, एवरीथिंग एल्स। अगर मैं कहूँ इन फ्यूचर, अगर आपके पास अपॉर्चुनिटी हो इंडिया लीव करने की तो करो, बिकॉज इट्स कल्चर, यस इट्स अवर कल्चर, बट इंडिया इज़ नॉट सेफ नाउ।